हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है और आप देख रहे हैं पूनम किचन। तो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ होली स्पेशल चंद्रकला मिठाई। क्या आप भी एक ही मिठाई बार बार बना के थक गए हैं? तो आप इस मिठाई को अब इस होली पे ज़रूर बनाएं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम ले लिए 1 केजी दूध और इस दूध को ना पैकेट से अलग कर ले रहे हैं। एक बर्तन में इसे हम निकाल ले रहे हैं और उसके बाद ना यहाँ पर हम दूसरे पैकेट को भी कट करके इसमें डाल लेंगे। पहले हम ना मावा बनाएंगे, मतलब खोआ बनाएंगे। दूध को जला के दूध को जब तक पकाएंगे तब तक ये एक खोए के रूप में ना आ जाए, तब तक इसे हम पकाते रहेंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि दूध हम चूल्हे पे चढ़ा दिए हैं और दूध में उबाल आने लगी है। ऐसे ही हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। दूध को अच्छे से हमें इसका खोआ बना लेना है। तो आप देख सकते हैं कि दूध का जो क्वांटिटी है ना वो कम हो गई है। और देखिए दोस्तों, हमारी खोआ भी बन के रेडी हो गई है। 1 केजी दूध का ये खोआ इतना कम बन के रेडी हुआ है ना, फिर भी कोई बात नहीं, घर का है, ओरिजिनल खोआ बन गया है। तो इसमें और सामग्री डालेंगे जैसे कि चीनी, गरी। तो ये काफ़ी होगी फिर बनाने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि खोआ हमारा एकदम परफेक्ट बन गया है। चलिए इसको रख देते हैं और चाशनी बना लेते हैं। तो यहाँ पर हम 1 गिलास पानी डाले हैं और 1 कटोरी चीनी डाले हैं और इसको ना पकने के लिए हम छोड़ देंगे। तो आप देख सकते हैं इसमें उबाल आने लगे। तो चलिए छोड़ दीजिए इसको पकने के लिए 5-7 मिनट। तब तक इधर हम आटा लगा लेते हैं। तो यहाँ पर हम मैदा लिए हैं 1 कटोरी के बराबर। उसके बाद इसमें मैं डाल दी हूँ सोयाबीन ऑयल और उसके बाद इसको अच्छे से मैं मोयन दे रही हूँ। आप देख सकते हैं दोस्तों कि मुट्ठी बंधाने लगा, मोयन एकदम परफेक्ट लग गई है। तो इसमें नॉर्मल टेम्परेचर का पानी डाल के इसका एकदम मैं मीडियम डो लगा रही हूँ, ना ज़्यादा हार्ड ना ज़्यादा सॉफ्ट, मीडियम डो लगाई हूँ। आप देख सकते हैं। अब इसको मैं ना रेस्ट पर रख दे रही हूँ 10 मिनट के लिए और चलते हैं चाशनी की तरफ। चाशनी का हाल चाल देख लेते हैं। तो जब तक हम आटा लगाएं तब तक इधर चाशनी भी हमारी पक रही थी। चाशनी एकदम परफेक्ट बन गई है। इसमें ना इसका कलर हल्का करने के लिए थोड़ा सा पीला दिख रहा है, तो इसको वाइट करने के लिए इसमें 1 आध ड्रॉप हम डाल दिए हैं नींबू का जूस। आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है और ये चाशनी जो है ना हमारी एकदम बन के परफेक्ट रेडी हो गई। ज़्यादा इसको नहीं टाइट करना है, इसमें तार उर की कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए, तो हम चाशनी को चूल्हे से उतार दिए हैं और यहाँ पर ना जो ये खोआ बना के रखे थे उसको हम एक बड़े बर्तन में निकाल ले रहे हैं और उसके बाद यहाँ पर ना ग्रेट किया हुआ नारियल डाल रहे हैं। आप यहाँ पर नारियल का बुरादा अगर रखें हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर हम चीनी लिए हैं, तो चीनी को ना हम खड़ा नहीं डालेंगे, पहले इसको पीसेंगे। तो मिक्सी जार में चीनी डाल दी है और फ्लेवर के लिए यहाँ पर हम 2 इलायची डाल दी हैं और इसका एक पाउडर रेडी कर लिए हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों। और उसके बाद खोआ में ना मैं इसे मिला दे रही हूँ। एक गरी, खोआ और चीनी, बस और कुछ नहीं डालना है इसमें। और उसके बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर दे रहे हैं। आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा खोआ है वो गरी और चीनी अच्छे से मिक्स हो गया है। चलिए, हमारा स्टफिंग एकदम रेडी है। इसको रखते हैं साइड में और उसका आटा का हालचाल देख लेते हैं। तो आटा भी 10 से 15 मिनट रेस्ट कर लिया है। एकदम मस्त आटा हो गया है, मतलब बनाने लायक एकदम रेडी है। इसे हाथों से हल्का सा हम मसल ले रहे हैं और उसके बाद इसे 3-4 भाग में हम डिवाइड करेंगे। छोटे छोटे इसका लोइया कट कर लेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर हम 4 लोइया कट कर लिए हैं। अब चलिए इसका एक अच्छा सा हम चिकना करके इसका पेड़ा बना लेते हैं और इसको हम अब बेलेंगे। तो यहाँ से जो भी सामग्री है ना इसको हम हटा रहे हैं और इसी स्लेब पे हम इसे बेलेंगे। तो यहाँ पर हम स्लेब पे रख दिए हैं एक पेड़ा को और बेलन की सहायता से एक बड़ी सी हम पूड़ी बेलेंगे। अगर आप चाहें तो यहाँ पर छोटी छोटी पुड़िया भी बेल सकते हैं, छोटे छोटे लोइया कट कर ले और छोटी छोटी एक साइज़ की पुड़िया बेल ले। तो मैं यहाँ पर क्या की ना कि बड़ी एक ठो पूड़ी बेली और उसके बाद एक ग्लास की सहायता से मैं इसे कट कर ले रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा दोस्तों, आपको छोटा बड़ा जैसा बनाना हो। और उसके बाद इसमें से देख सकते हैं जो एक्स्ट्रा पार्ट है ना उसको हम हटा दे रहे हैं। ये थोड़ा सा ना जल्दी हो जाता है। आप चाहें तो एक ही बार सारी पुड़िया ऐसे बना के रख लें तो फटाफट ये चंद्रकला मिठाई भरने में आपको आसानी होगी। एक ही मिठाई खा खा के तो हम बहुत लोग थक ही जाते हैं। हर घर में एक ही मिठाई बनता है। आप कोशिश कीजिए कि इस होली कुछ अलग बनाएं, कुछ डिफरेंट बनाएं। तो यहाँ पर मैं वही कर रही हूँ। और यहाँ पर मैं ले ली हूँ थोड़ा सा 1 कटोरी में पानी और उसके बाद यहाँ पर एक ले ली हूँ मैं छोटी पूड़ी हाथ में। उसके बाद यहाँ पर आधा चम्मच के बराबर मैं स्टफिंग डाल रही हूँ और उसके बाद ना उंगली की सहायता से इसे हम चारों तरफ से पानी लगा लेंगे पहले।
तो देख सकते हैं दोस्तों कि चारों तरफ हम पानी लगा लिए हैं। अब दूसरी पूड़ी के इसके ऊपर हम रखेंगे और हाथों से हल्का सा दबा के इसे हम अंगुलियों से इसे चारों तरफ से गोल गोल हम दबाते जाएंगे। उसके बाद जब अच्छे से ये दब जाए, दोनों पार्ट अच्छे से चिपक गए थे, तब इसे हम ऐसे डिजाइन दे देंगे गुजिया का। ये ना मैं मम्मी से अपने सीखी हूँ, मेरी मम्मी ऐसे ही बनाती हैं। और लाइट का क्या कहें दोस्तों, लाइट कभी आ रहा था, कभी जा रहा था, कभी ज़्यादा फोकस हो जा रहा है, कभी कम हो जा रहा है, तो उसके लिए सॉरी। और ये देखिए दोस्तों, हमारा चंद्रकला मिठाई बन के रेडी हो गया। बहुत ही आसान है ये बनाना, बहुत ही झटपट बन के रेडी भी होता है दोस्तों। और एक मैं आपको दिखा दे रही हूँ, थाली पे रखी हूँ। उसके बाद सेम प्रोसेस वैसे ही करना है। और उसके बाद क्या कीजिए ना कि चारों तरफ से अंगुली की सहायता से आप ऐसे दबा दीजिए, इसको प्रेस कर दीजिए कि अच्छे से ये दोनों जो पूड़ियाँ हैं ना आपस में चिपक जाएं। वैसे मैं एक आपको हाथ पे करके दिखाई और एक मैं यहाँ पर आपको थाली में करके दिखा रही हूँ। उसके बाद फिर से हम दो इसके जो साइड्स के पार्ट्स है उसको थोड़ा सा पतला करके उसके बाद इसको हम गढ़ ले रहे हैं, मतलब इसको डिजाइन दे रहे हैं, शेप दे रहे हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों कि दूसरी भी चंद्रकला मिठाई हमारा बन गया है। ऐसे ही करके ना हम सारी ये चंद्रकला मिठाई बना लेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों कि स्टफिंग सारे हम भर दिए हैं। चंद्रकला मिठाई हमारा रेडी है फ्राई होने के लिए। तो इधर हम चूल्हे पे ऑयल चढ़ा दिए थे। ऑयल को मीडियम टेम्परेचर पे हम गरम कर लिए हैं, ज़्यादा हीट नहीं किए हैं। और उसके बाद इसमें एक एक करके ये चंद्रकला हम इसमें डाल दे रहे हैं फ्राई होने के लिए। और इसको ना 2 से 3 मिनट तक हम मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। जब ये थोड़ा सा ना पक जाएगा तब इसको हम लास्ट में हाई फ्लेम करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि कैसे ये तैरने लगा है और ये सारे जो चंद्रकला है ना ये फूल गई है कितनी अच्छे से। इसमें आप देख सकते हैं कि पूरा तेल में ये तैर रहा है, एकदम पूरियों के जैसे खिली खिली दिख रही है, एकदम फूली फूली। आप चंद्रकला को मिठाई को देख सकते हैं। बनाना ना बहुत आसान है, बहुत ही जल्दी से बन के रेडी हो जाती है। 3 से 4 मिनट लगते हैं इसे फ्राई होने में। और देखिए जब 2-3 मिनट हो गए थे तो इसको हाई फ्लेम पे फ्राई कर लिया और चंद्रकला मिठाई हमारा बन के एकदम रेडी हो गया है। चलिए अब इसको चाशनी में हम डिप कर लेते हैं। तो यहाँ पर चाशनी जो बना के रखे थे ना वो थोड़ा सा ठंडा हो गया था तो गाढ़ा हो गया है। तो ये जो गरम गरम हम चंद्रकला फ्राई करके निकाले हैं तो इसको डालेंगे तो फिर ये जो चाशनी है थोड़ा सा गुनगुना हो जाएगा। तो इसलिए मैं इसको दोबारा गर्म नहीं किया। आप चाहें तो दोबारा गर्म कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर चाशनी में एक दूसरे को सबके ऊपर डालती जा रही हूँ। और ये देखिए दोस्तों, इसको 5 मिनट के लिए मैं इसमें छोड़ दी थी। और इसके बाद ये देखिए कितना अच्छा है, कितना परफेक्ट है। चंद्रकला मिठाई हमारा बन के रेडी हो गया है। आप भी इस होली इसको बनाएं, इसको एंजॉय करें। झटपट बनने वाला ये डिश है। और कैसा लगा हमारा वीडियो दोस्तों बताइएगा ज़रूर। और प्लीज़ दोस्तों मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। और उसके बाद ना मैं इसको कंटेनर में भर के रख दे रही हूँ। तो यहाँ पर 2 कंटेनर मेरे छोटे छोटे कंटेनर है, इसमें मैं भर के रख दे रही हूँ। थोड़ा सा जब ये ठंडा होगा ना तभी से हम बंद करेंगे। अभी इसको खुले ही रख रहे हैं, थोड़ा थोड़ा गर्म है। और मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कितना परफेक्ट ये चंद्रकला हमारा बन के रेडी हो। खा पियो खुश रहो, एंजॉय। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।